right there. इससे पहले आवाज करता छन छन चूड़ी का। तो आज हम देखेंगे कैमरे में कैद 5 सबसे डरावनी वीडियो फुटेज। नंबर 5। वीडियो में आप देखेंगे एक गांव के कुछ लोग बड़े ही हैरानी से एक पेड़ के ऊपर देखते हैं। दरअसल इस पेड़ के ऊपर एक महिला दिखाई देती है जो बिना किसी सपोर्ट के इस पेड़ के सबसे ऊपर एक पतली सी टहनी पर बिल्कुल ही निफिक्र खड़ी है। इस वीडियो फुटेज को देखकर बहुत सारे सवाल आते हैं कि ये महिला इस पेड़ पर इतनी ऊपर चढ़ी कैसे, और ये बिना किसी सपोर्ट के खड़ी कैसे है, और ये वहां करने क्या गई थी। नंबर 4। इस वीडियो फुटेज में आप देखेंगे रात के समय में कुछ दोस्त न्यूयॉर्क के सड़कों पर अपने कार से कहीं जा रहे होते हैं। तभी अचानक उन्हें एक इंसान बिल्कुल ही नंगा दिखाई देता है और फिर वे उससे मजे लेने के लिए कार उसके पास ले जाते हैं और फिर कुछ ऐसा नजारा दिखता है। हैरानी की बात यह है कि ये नंगे पैर सड़कों पर इतनी तेजी से कैसे दौड़ रहा था, और साथ ही इसकी आंखें इतनी ज्यादा लाइट कैसे रिफ्लेक्ट कर रही थी, क्योंकि रात के समय में सिर्फ जानवरों के ही रोशनी रिफ्लेक्ट कर सकती है। नंबर 3। इस वीडियो में धनबाद नगर निगम के कुछ कर्मचारी बहुत ही दहशत में थे, जिनकी वजह थी कैमरे में कैद ये तस्वीर। यहाँ लगे सीसीटीवी कैमरे में ये महिला दिखाई देती है जिसके हाथों में कुछ चमक रहा था। यहाँ के कर्मचारियों का कहना है कि यहाँ किसी आत्मा का साया है आवाज जो छन छन चूड़ी का छन से आवाज करके खोलने पे करके बंद करके नहीं आते, उधर निकल जाते। चूड़ी का 5 मिनट बाद 5 मिनट के बाद वो यहाँ मौजूद हर एक कर्मचारी ने इसका अनुभव किया है, जिससे छुटकारा पाने के लिए यहाँ महामृत्युंजय यज्ञ भी करवाया गया। नंबर 2। यह वीडियो अमेरिका के किसी पार्किंग लॉट में लगे सीसीटीवी के रिकॉर्डिंग को मॉनिटर पर बैठे जब 2 लोगों ने देखा तो उनको समझ नहीं आ रहा था। उन्होंने देखा कि बरसात के दौरान एक इंसान सड़क पर चलता हुआ दिखाई देता है, जिसको सिर्फ उसकी परछाई दिखती है, लेकिन कोई व्यक्ति का शरीर नहीं दिखता। नंबर 1। अगले वीडियो में आप देखेंगे कैसे एक औरत अपने बुजुर्ग पिता से मिलने हॉस्पिटल आती है। और साथ में उसके 2 बेटे। कुछ ही देर बाद वो औरत वहां मौजूद कर्मचारी से कहती है कि हमें अकेले में कुछ बात करनी है, और कर्मचारी भी बाहर चले जाते हैं क्योंकि ये औरत पेशे से डॉक्टर थी। तभी उसके बेटे ने अपने शर्ट से कुछ पेपर निकाले और बुजुर्ग से दस्तक करने के लिए कहा तो बुजुर्ग नहीं माना, तो जबरन उसके अंगूठे के निशान एक सादे पेपर पर लगवा लेते हैं
और काम हो जाने के बाद उस औरत ने स्याही को अपने पास रखे स्प्रे से साफ कर देती है और फिर अपने ही पिता के शरीर में जाने वाली खून की उस नली को निकाल देती है। तभी बुजुर्ग ने आवाज लगाई और स्टाफ अंदर आ गए और ये सभी वहां से भाग गए। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली घंटी को भी प्रेस कर दें ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।